सुहाग रात यानी शादी की पहली रात डेट कैसे आ सकती है? मुझे पागल ना समझो, झूठ क्यों बोल रही हो? रुखसती की डेट फिक्स करते वक्त दुल्हन से उसकी डेट पूछी जाती है। यह तुम्हारी गलतफहमी है। तुम्हारी बात पर यकीन करके सो जाऊंगा? मुझे नहीं पता, मुझे बस करना है। लड़की बोलती है, मेरा महीना चल रहा है, अब मैं आपसे कुछ नहीं बोलूँगी, आपकी मर्ज़ी। लड़का के दिमाग में सुबह से सुहाग रात वाली खुशी घूम रहा था। भला लड़का कहाँ रुकने वाला था। लड़का जो है अपना काम शुरू कर देता है, पूरी रात मालिश करने लगता है। लड़की जो है थक कर अधमरा हो जाती है। लड़का जो है 3 घंटे बाद लड़का भी थक जाता है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा सपोर्ट ज़रूर कर दीजिएगा। दोस्तों, चलते हैं आज की कहानी की तरफ। मेरा नाम साहिल है और ये कहानी मेरी जवानी की दिनों की है, जब मैंने पहली बार ज़िंदगी की हकीकतों को करीब से देखा। मैं छोटा बेटा था और मेरे घर में मेरे 2 बड़े भाई थे। दोनों की शादी पहले ही हो चुकी थी। हमारे वालिदैन ने उन दोनों भाइयों की शादी एक साथ करवाई थी ताकि खर्चा बचाया जा सके। शादी के दिन सब कुछ बहुत आसान लग रहा था। उसके अगले दिन का मंजर मेरी समझ से बाला था। मैं उस वक्त इतना समझदार नहीं था कि सब कुछ मुकम्मल तौर पर समझ सकूं, लेकिन जो हरकतें घर में हो रही थी वह देखकर हैरान रह जाता था। शादी वाले दिन दोनों भाई अपने बीवियों से ऐसे मुंह छुपाकर बैठे थे जैसे बीवी कोई गैर औरत हो। उनके अंदाज में दूरी और झिझक थी। लेकिन वलीमे के बाद जो दिन आया उसमें वह लोग हाथों में हाथ डाले बैठे थे। वो नाश्ते की टेबल पर एक दूसरे के लिए खाना पेश कर रहे थे और एक दूसरे की खुशियों के शरीक नज़र आ रहे थे। मैं उनके इन लम्हात को गौर से देखता था। कभी चूड़ियों की हल्की सी आवाज़ आती, कभी पायल की नरम सी झनझनाहट, कभी झुमकों की खफीफ सी चमक। यह सब सुनकर मेरा दिल अजीब तरह से खुश हो जाता। मैं हैरान होता कि यह सब हरकतें, ये छोटी छोटी खुशियाँ किस तरह के एक दूसरे के दिल को खुश कर सकती हैं। शादी के 2-4 महीने गुजरने के बाद वह दोनों भाई और उनकी बीवियां इतने करीब और प्यार भरे लगने लगे कि मुझे ऐसा महसूस होता कि मैं उनकी खुशियों में ज़्यादा खुश हूँ। मैं छोटा बेटा था और अपने भाइयों से तकरीबन 10 साल छोटा था, लेकिन मेरे दिल में ये ख्याल बैठ गया कि मैं भी शादी करूँगा। मेरे जहन में वो ख्याल बनता गया जिसका मैंने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। मैं एक प्यारी बीवी चाहता था, पतली दुबली नाजुक और खूबसूरत। सुबह जब मैं जागूं तो वह मुझे चूड़ियों की हल्की सी आवाज़ के साथ जगाएगा, गीले बाल मेरे चेहरे पर फैले हों और कहें कि उठ जाए, नाश्ता बनाती हूँ। मैंने सोचा कि यह वह लम्हे होंगे जो मैंने अपने भाइयों की और बीवियों के साथ देखे थे। ये छोटी छोटी हरकत मेरे दिल में घर कर गई और मैं रोज़ाना ख्वाबों में उन्हीं मनाजिर को देख। पढ़ाई की तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता था। किताबें मेरे हाथ में तो होती थी, लेकिन उनमें दिल नहीं लगता था। घर में कामों में भी मेरा कोई दिल नहीं लगता था। मैं बस इंतज़ार करता था कि कब मैं जवान हो जाऊं और मेरी शादी हो जाए। मैंने अपनी माँ के साथ बात की, क्योंकि मेरी माँ से मेरी बहुत गहरी दोस्ती थी। मैं छोटा बेटा था और माँ के सामने अपनी बातें खोल कर रख देता था। मैंने अपनी माँ से कहा कि मेरी शादी करवा दे। जब मेरे भाइयों की शादी हुई थी वह 20 और 24 साल के थे और मैं अभी 21 साल का था। उम्र में छोटा होने के बावजूद मैंने अपनी माँ के सामने शोर डाल दिया। मैंने अपनी ख्वाहिशें खुलकर बयान कर दी। मैंने बताया कि मैं भी एक प्यारी सी बीवी चाहता हूँ। सुबह सुबह मेरे लिए नाश्ता बनाए, मेरे साथ हंसे, मेरे साथ वक्त गुजारे। मेरी माँ ने मुझे गौर से सुना और फिर मेरी ख्वाहिश को समझा। मैं अक्सर सोचता कि ये ख्वाहिशात मेरे दिल में कब और कैसे बैठ गई। मैंने अपने भाइयों और भाभियों के साथ गुजारी हुई छोटी छोटी खुशियों को दिल में उतार लिया। नेहा पलंग के एक कोने में चुपचाप बैठी थी। उनके हाथों की मेहंदी अभी भी गहरी थी और दिल की धड़कनें जैसे कानों तक सुनाई दे रही थी। दरवाज़ा धीरे से खुला, अंदर आए आरव। कुछ पल दोनों के बीच सिर्फ खामोशी रही। आरव ने मुस्कुरा कर कहा, आज का दिन बहुत लंबा था, थक गई होगी। नेहा ने हल्की सी मुस्कान के साथ सिर हिला दिया। आरव ने पास बैठते हुए धीरे से कहा, देखो, मैं जानता हूँ कि यह सब तुम्हारे लिए नया है और शायद थोड़ा अजीब भी लगेगा, लेकिन हम जल्दीबाजी नहीं करेंगे। पहले दोस्त बनते हैं, फिर ठीक है ना? नेहा ने पहली बार उसकी आंखों में देखा। उसमें कोई दबाव नहीं था, सिर्फ समझ और सच्चाई थी। कमरे की खामोशी अब थोड़ी हल्की लगने लगी थी। दोनों ने धीरे धीरे बातें शुरू की।
बचपन की पसंद नापसंद की, छोटे छोटे सपनों की हंसी भी आई, झिझक भी टूटी।